العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عزیز طلباء کرام، مرفوعات کا سبق چل رہا ہے، فاعل کی بحث مکمل ہوئی، اب اس کے بعد تنازع فعلین کا سبق ہے. عبارت دیکھ لیجئے، پھر ترجمہ اور تشریح کریں گے انشاءاللہ تعالی. فصل: اذا تنازع الفعلان في اسم ظاهر بعدهما اي اراد كل واحد من الفعلين ان يعمل في ذلك الاسم فهذا إنما يكون على أربعة أقسام. الأول أن يتنازع في الفاعلية فقط نحو ضربني وأكرمني زيد. الثاني أن يتنازع في المفعولية فقط نحو ضربت وأكرمت زيدا. الثالث أن يتنازع في الفاعلية والمفعولية ويقتضي الأول الفاعل والثاني المفعول نحو ضربني وأكرمت زيدا. الرابع عكسه نحو ضربت وأكرمني زيد. واعلم أن في جميع هذه الأقسام يجوز إعمال الفعل الأول وإعمال الفعل الثاني خلافا للفراء في الصورة الأولى والثالثة أن يعمل الثاني. فصل: إذا تنازع الفعلان في اسم ظاهر بعدهما، جب دو فعل کسی ایسے اسم ظاہر میں تنازع کرے جو ان کے بعد ہو. اراد كل واحد من الفعلين یعنی دونوں فعلوں میں سے ہر ایک چاہے ان يعمل في ذلك الاسم کہ وہ اس اسم میں عمل کرے. فهذا انما يكون على اربعة اقسام تو یہ چار قسموں پر ہوگا. جب دو فعل کسی ایسے اسم ظاہر میں تنازع کرے جو ان کے بعد ہو. اراد كل واحد من الفعلين یعنی دونوں فعلوں میں سے ایک چاہے ان يعمل في ذلك الاسم کہ وہ اس اسم میں عمل کرے. فهذا انما يكون على اربعة اقسام تو یہ چار قسموں پر ہوگا. الاول پہلی صورت ان يتنازع في الفاعليه فقط یہ کہ وہ صرف فاعلیت میں تنازع کرے. نحو ضربني واكرمني زيد مجھ کو زید نے مارا اور زید نے میرا اکرام کیا. الثانی دوسری صورت یہ ان يتنازع في المفعوليه فقط کہ وہ صرف دونوں فعل صرف مفعولیت میں تنازع کرے. نحو ضربت واكرمت زيدا میں نے زید کو مارا، میں نے زید کا اکرام کیا. الثالث ان يتنازع في الفاعلية والمفعولية تیسری صورت یہ ہے کہ فاعلیت اور مفعولیت میں تنازع کرے. ويقتضي الاول الفاعل پہلا فاعل کا تقاضا کرے والثاني المفعول اور دوسرا مفعول کا تقاضا کرے. نحو ضربني واكرمت زيدا میرا زید نے اکرام کیا اور مجھ کو زید نے مارا. ضربنی و اکرمت زید میں نے زید کا اکرام کیا اور زید نے مجھ کو مارا. الرابع عکس چوتھی صورت اس کے برعکس ہے، یعنی تیسری صورت کے برعکس ہے. ضربت و اکرمنی زید میں نے زید کو مارا اور زید نے میرا اکرام کیا. واعلم ان فی جمیع هذه الاقسام اور ان تمام صورتوں میں، جان لیجئے کہ ان تمام صورتوں میں یجوز اعمال الفعل الاول پہلے فعل کو عمل دینا جائز ہے واعمال الفعل الثانی اور دوسرے فعل کو بھی عمل دینا جائز ہے. امام فرع کا اختلاف ہے پہلی اور تیسری صورت میں یہ کہ دوسرے کو عمل دیں. یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ تنازع فعلین کا سبق بتلا رہے ہیں کہ تنازع فعلین یہ کیا ہے. تو سب سے پہلے ہم جان لیں کہ تنازع فعلین کیا ہے. تنازع فعلین کا مطلب یہ ہے
के दो या दो से ज़्यादा फ़ैल या शबह फ़ैल, दो या दो से ज़्यादा फ़ैल या शबह फ़ैल अपने बाद आने वाले किसी एक इस्म ज़ाहिर में दोनों अमल करना चाहिए और उस इस्म ज़ाहिर में दोनों के मामूल बनने की सलाहियत हो तो उसे कहते हैं तनाज़ुए फ़ैल। दो या दो से ज़्यादा फ़ैल या शबह फ़ैल अपने बाद आने वाले किसी इस्म ज़ाहिर में अमल करने का तनाज़ू करे और उस इस्म ज़ाहिर में दोनों के मामूल बनने की सलाहियत हो तो उसे कहते हैं तनाज़ुए फ़ैलैन। अब इबारत देखें, इदा तनाज़ाल फ़ैलान, जब दो फ़ैल तनाज़ू करें, यहाँ तनाज़ू से मुराद अरादा, यानी दोनों फ़ैल इरादा करें, दोनों फ़ैल चाहे कि वो अपने बाद आने वाले इस्म ज़ाहिर में अमल करें, फिर इस्मिन ज़ाहिरिन इस्म ज़ाहिर में, इसलिए कि ज़मीर में तनाज़ू नहीं होता है, तनाज़ू जो होता है वो इस्म ज़ाहिर में होता है। अल्फ़ैलान दोनों फ़ैल हो, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ दो फ़ैल हो, दो से ज़्यादा भी फ़ैल हो सकते हैं, और सिर्फ फ़ैल ही नहीं शबह फ़ैल में भी तनाज़ू होता है, यानी दो से ज़्यादा फ़ैल या दो से ज़्यादा शबह फ़ैल में भी तनाज़ू होता है। यहाँ मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने फ़ैलान कहा, यानी दो फ़ैल, इसलिए कि अकल दर्जा दो तनाज़ू होगा, एक अगर फ़ैल है तब तो कोई तनाज़ू ही नहीं होगा, वो ख़ुद अकेला ही आमिल बन जाएगा, लेकिन जहाँ दो फ़ैल हो वहाँ तनाज़ू हो सकता है और मामूल एक हो, तो दो या दो से ज़्यादा फ़ैल, दो शबह फ़ैल या दो से ज़्यादा शबह फ़ैल किसी इसमें ज़ाहिर में तनाज़ू करें जो उनके बाद हो, अगर पहले होगा तो उसमें भी तनाज़ू नहीं होगा, दरमियान में होगा उसमें भी तनाज़ू नहीं होगा, तनाज़ू जो होगा वो दोनों फ़ैल के बाद हो तो अरादा कुल्लु वाहिदिन मिनल फ़ैल। इसी की तशरीह फरमा रहे हैं कि तनाज़ु फ़ैलैन का क्या मतलब है, तो अरादा कुल्लु वाहिदिन मिनल फ़ैलैन दोनों फ़ैलों में से एक चाहे अन यअमला कि वो अमल करे फ़ी ज़ालिकल इस्म उस इस्म ज़ाहिर में जो उनके बाद है, फ़हाज़ा इन्नमा यकूनु अला अरबाति अक़साम, तो इसकी कुल चार किस्में हैं। अल-अव्वल अन यतनाज़ा फ़िल फ़ाइलियत, पहली सूरत यह है कि दोनों सिर्फ फ़ाइलियत का फ़ाइलियत में तनाज़ु करें, मिसाल ज़रबनी वाकरमनी ज़ैदुन। दूसरी सूरत यह है कि सिर्फ मफ़ूलियत में तनाज़ु करें, जैसे ज़रबतु वाकरमतु ज़ैदन। तीसरी सूरत यह है कि फ़ाइलियत और मफ़ूलियत, यानी फ़ाइल और मफ़ूलियत दोनों का तनाज़ु करें, पहला फ़ाइल को चाहे दूसरा मफ़ूल को चाहे, जैसे ज़रबनी वाकरमतु ज़ैदन। और रबिवक्सु चौथी सूरत उसके बरक्स है, यानी पहला मफ़ूल को चाहे और दूसरा फ़ाइल को चाहे, जैसे ज़रबतु वाकरमनी ज़ैदुन। इसको समझने के लिए आगे नक्शे की शक्ल में उसको मुलाहजा फरमाएं। तनाज़ुए फ़ैलान ये तो सबक है हमारा, ये उन्वान है। अब आगे देखें, तस्वीर तनाज़ु और तकसीम तनाज़ु की कुल चार सूरतें हैं, यानी वह हमने किताब में उसको पढ़ा, फ़हादा इन्नमा यकूनु अला अरबाति अक़सामिन, कि इसकी चार सूरतें बनती हैं। पहली सूरत अयतनाज़ा फ़िल फ़ाइलियत फ़क़त, दोनों सिर्फ फ़ाइलियत में तनाज़ू करें, जैसे ज़रबनी व अकरमनी ज़ैदुन, दोनों फ़ैल इसमें ज़ाहिर की फ़ाइलियत में तनाज़ू करें, यानी दोनों उसको फ़ाइल बनाने का तकाज़ा करें, जैसे ज़रबनी व अकरमनी ज़ैदुन। अब आप इसको देखें, मिसाल पर आप ज़्यादा तवज्जो दें, ज़रबनी व अकरमनी ज़ैदुन, ज़रबनी चाहता है कि ज़ैदुन मेरा फ़ाइल बने और अकरमनी भी चाहता है कि ज़ैदुन मेरा फ़ाइल बने, इसलिए कि आमिल यानी फ़ैल दो है और मामूल सिर्फ एक है, और ज़ैदुन यहाँ मामूल है, फ़ाइल बन रहा है, और ज़रबनी का भी फ़ाइल है, अकरमनी का भी फ़ाइल है, तो दोनों चाह रहे हैं कि ज़ैदुन मेरा फ़ाइल बने, लिहाजा ज़रबनी ज़ैदुन, ज़ैद ने मुझको मारा, अकरमनी ज़ैदुन, ज़ैद ने मेरा इकराम किया। अब यहाँ तनाज़ू हो गया, दोनों फ़ैल चाह रहे हमारा मामूल बने और वो मामूल किसी एक का हो सकता है,
या तो ज़रबनी का फ़ाइल होगा या अकरमनी का फ़ाइल होगा, लिहाजा दोनों में तनाज़ु है। अगर हम ज़रबनी का फ़ाइल बनाते हैं तो अकरमनी का फ़ाइल कहाँ है, और अकरमनी का फ़ाइल बनाते हैं तो ज़रबनी का फ़ाइल कहाँ है, ये इख्तिलाफ़ होगा। तो ज़रबनी व अकरमनी ज़ैदुन, ज़ैद ने मुझको मारा और ज़ैद ने मेरा इकराम किया। तो ये पहली सूरत है कि दोनों चाह रहे हैं कि ज़ैदुन को अपना फ़ाइल बनाए। दूसरी सूरत तनाज़ा फिल मफ़ऊलियत फ़क़त, दूसरी सूरत यह है कि दोनों मफ़ऊलियत का तकाज़ा कर रहे हैं, दोनों इसमें ज़ाहिर की मफ़ऊलियत में तनाज़ु करें, यानी दोनों उसको मफ़ऊल बनाना चाहें। जैसे ज़रबतु व अकरमतु ज़ैदन, तो ज़रबतु चाह रहा है कि ज़ैदन मेरा मफ़ऊल भी बने और अकरमतु चाह रहा है कि ज़ैदन मेरा मफ़ऊल भी बने। तर्जमा होगा मैंने ज़ैद को मारा और मैंने ज़ैद का इकराम किया। दो फ़ेल है, एक मामूल है, वो दोनों में से किसी एक का मामूल बनेगा। अगर ज़रबतु का मामूल बनाते हैं तो अकरमतु में क्या होगा, और अकरमतु का मामूल बनाते हैं तो ज़रबतु का क्या होगा। तनाज़ु दोनों का है, दोनों चाह रहे हैं कि वो अपना मामूल बनाना चाह रहे हैं। ज़रबतु अपना मफ़ऊल भी बनाना चाहता है, अकरमतु अपना मफ़ऊल भी बनाना चाहता है, लिहाजा ये तनाज़ु हो गया। तो ये दूसरी सूरत है। तीसरी सूरत अयतनाज़ा फिल फ़ाइलियति वल मफ़ऊलियति वयक्तज़िल अव्वल अल फ़ाइल वत्थानी अल मफ़ऊल नहु ज़रबनी व अकरमतु ज़ैद, तो ज़रबनी व अकरमतु ज़ैदन, ये मुतखालिफ़ैन वाली सूरत है। पहली जो दोनों सूरतें हमने पढ़ी वो मुतवाफ़िक़ैन, यानी दोनों का जो इख्तिलाफ़ है एक ही चीज़ में, कि दोनों फ़ाइल बनाना चाह रहे हैं या दोनों मफ़ऊल बनाना चाह रहे हैं। लेकिन यहाँ पहला चाहता है ज़रबनी कि ज़ैद मेरा फ़ाइल बने, और अकरम तो चाह रहा है कि ज़ैद मेरा मफ़ऊल भी बने। ज़रबनी के पास मफ़ऊल भी मौजूद है और अकरम तो के पास फ़ाइल मौजूद है। ज़रबनी को ज़ैदन मफ़ऊल भी, और अकरम तो ज़ैदन को ज़रबनी ज़ैदुन को फ़ाइल बनाना चाहता है, और अकरमतु ज़ैदन को मफ़ऊल भी बनाना चाहता है। तो पहला फ़ेल इसमें ज़ाहिर की फ़ाइलियत और दूसरा इसमें ज़ाहिर की मफ़ऊलियत में तनाज़ु करे, यानी पहला इसमें ज़ाहिर को फ़ाइल बनाना चाहे और दूसरा उसको मफ़ऊल बनाने का तकाज़ा करे। जैसे ज़रबनी व अकरमतु ज़ैदन, तर्जमा होगा ज़रबनी ज़ैदुन, ज़ैद ने मुझको मारा, अकरमतु ज़ैदन, मैंने ज़ैद का इकराम किया। तो अब यहाँ दोनों सूरतें हैं। अगर हम ज़रबनी को ज़ैदन, ज़रबनी को अमल दे देते हैं, पहले फ़ेल को अमल देते हैं, तो ज़ैदन उसका फ़ाइल बन जाएगा, तो फिर अकरमतु का क्या, और अगर अकरमतु को उसका मामूल बना देते हैं कि अकरम तो फ़ेल बा फ़ाइल, ज़ैदन उसका मामूल मफ़ूल भी ही, तो फिर ज़रबनी का क्या। तो ये तीसरी सूरत। चौथी सूरत अर्राबिउ अक्सुहु, चौथी सूरत उसके बरक्स है जो अभी हमने पढ़ा कि पहला फ़ाइल का तकाजा करता है दूसरा मफ़ूल का, यहाँ पहला मफ़ूल का तकाजा करेगा और दूसरा फ़ाइल का। जैसे ज़रबतु व अकरमनी ज़ैदुन, ज़रबतु ज़ैदन, मैंने ज़ैद को मारा, अकरमनी ज़ैदुन, ज़ैद ने मेरा इकराम किया। पहला फ़ेल इसमें ज़ाहिर की मफ़ूलियत और दूसरा फ़ेल इसमें ज़ाहिर की फ़ाइलियत में तनाज़ु करे, यानी पहला उसको मफ़ूल बनाना चाहे और दूसरा फ़ाइल। जैसे ज़रबतु व अकरमनी ज़ैदुन। तो ये चार सूरतें हो गई, दो मुतवाफ़िक़ैन की और दो मुतखालिफ़ैन की। मुतवाफ़िक़ैन यानी दोनों फ़ाइलियत में तनाज़ु करें या दोनों मफ़ूलियत में तनाज़ु करें, और तीसरी और चौथी सूरत, पहला फ़ाइलियत का दूसरा मफ़ूलियत का, चौथी सूरत पहला मफ़ूलियत का चौथा फ़ाइलियत का तनाज़ु करें। अब यहाँ आप ये बात याद रखें के जमहूर नहवियों के नज़दीक दोनों फ़ेलों में से हर एक को अमल देना जायज़ है। पहले को भी अमल दे सकते हैं और दूसरे को भी अमल दे सकते हैं, जो हमने किताब में पढ़ा था। वालम, जान लीजिए
أن في جميع هذه الأقسام يجوز إعمال الفعل الأول وإعمال الفعل الثاني. کہ ان تمام صورتوں میں فعل اول اور فعل ثانی دونوں کو عمل دلانا جائز ہے. یعنی پہلے فعل کو بھی عمل دے سکتے ہیں اور دوسرے فعل کو بھی عمل دے سکتے ہیں. تو پھر یہ اختلاف کس چیز کا ہے؟ جب پہلے فعل کو بھی عمل دے سکتے ہیں دوسرے فعل کو بھی عمل دے سکتے ہیں, تو آپ یہ یاد رکھیں کہ تنازع فعلین میں جو اختلاف ہے وہ اختیار یعنی پسندیدہ اور غیر اختیار ناپسندیدہ کا ہے, جواز اور عدم جواز کا اختلاف نہیں ہے. تنازع فعلین میں جو اختلاف ہے وہ پسندیدہ اور ناپسندیدہ ہونے کا ہے. اگر پہلے فعل کو عمل دیں گے تو بعض حضرات کے نزدیک وہ پسندیدہ ہے, اور دوسرے فعل کو عمل دیں گے تو بعض حضرات کے نزدیک وہ پسندیدہ ہے. اختلاف صرف امام فرّا رحمۃ اللہ علیہ کا جواز اور عدم جواز کا ہے. امام فرّا رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جو تنازع کی چار صورتیں ہیں اس میں سے پہلی یہ صورت جو ضربنی واکرمنی زید کی ہے, اور تیسری صورت جو ضربنی واکرمت زید کی ہے, صرف اس میں جواز اور عدم جواز کا اختلاف. اس لیے کہ جمہور نحات کے نزدیک, جمہور نحویوں کے نزدیک پہلے اور دوسرے فعل کو عمل دینا چاروں صورتوں میں جائز ہے. پہلے کو بھی عمل دے سکتے ہیں, دوسرے کو بھی عمل دے سکتے ہیں, لیکن امام فرّا رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ نہیں, پہلی اور تیسری صورت میں ہم دوسرے فعل کو عمل نہیں دے سکتے. اور ان کے پاس اس کی جو دلیل ہے وہ آگے کتاب میں آ رہی ہے, لہذا آئندہ سبق میں ہم اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. ابھی آپ کو صرف یہ یاد رکھنا ہے کہ تنازع فعلین کی چار صورتیں ہیں, اور جمہور نحویوں کے نزدیک چاروں صورتوں میں پہلے اور دوسرے فعل کو عمل دینا جائز ہے. اختلاف صرف پسندیدہ اور ناپسندیدہ ہونے کا ہے. سوال ہمارا آج کا یہ رہے گا کہ تنازع فعلین کسے کہتے ہیں اور اس کی کتنی صورتیں بنتی ہیں, مثالوں کے ساتھ بیان کریں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحيه وقل رب زدني علما.